राधे राधे मित्रों, राधा जी की रसोई में आप सभी का स्वागत, अभिनंदन, नमस्ते। आज मैं राधा जी की रसोई में बना रही हूँ खांसी की दवाई। ये देखिए, मैंने अंदाजन 50 ग्राम ये सुहागा लिया है। सुहागा को कूट लिया है और इसको भूनेंगे। ये देखिए, भूनने पर ये छोटे छोटे पीस हैं जो तो पॉपकॉर्न जैसे हो गए हैं, और ये भी आपके सुहागा जो टुकड़े हैं बड़े, ये भी पॉपकॉर्न जैसे हो जाएं, पूरे अच्छे से फूल जाए। आपको ऐसे ही भूनना है। और सिर्फ 3-4 चीज़ों से हम खांसी की दवाई घर में ही बना सकते हैं, साल भर के लिए स्टोर कर सकते हैं। और आप ये दवाई खाएंगे सिर्फ एक दिन में, 2 खुराक में, 3 खुराक में आपकी एक दिन में ही खांसी चली जाएगी। और यदि ज़्यादा लंबी खांसी है, लंबे टाइम से है, तो आपकी खांसी 3 दिन में चली जाएगी, जो सुबह शाम आपको दवाई लेना है। ये देखिए, सुहागा हमारा पॉपकॉर्न जैसा हो जाए खाने। बारीक वाले तो हो गए हैं ये, लेकिन बड़े बड़े जो पीस छूटे हैं वो भी हो जाएंगे। ये देखिए मित्रों, पूरा सुहागा अच्छे से भुन गया है और ये पॉपकॉर्न जैसा पूरा फूल गया है। ये देखिए, अब भारी तले के बर्तन में भूनिए और धीमी आंच में, जिससे कि पूरा, ये देखिए, अच्छे से भुन जाए और कहीं भी दाना नहीं रहे। ये पूरा पॉपकॉर्न जैसा भुन गया है। अब इसको हम दूसरे बर्तन में निकाल देंगे और दूसरी अन्य सामग्रियाँ भी भूनेंगे इनको। ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये हमने ली है छोटी पीपल। ये छोटी पीपल है, कहीं कहीं पीपरी भी बोलते हैं और छिंदवाड़ा ज़िले में बोलते हैं लेंडी पीपल, काली पीपरी बोलते हैं, छोटी पीपल। इसको भी आपको हल्का सा रोस्ट कर लेना है। और थोड़ी थोड़ी ये देखिए, भूनने के बाद में इनके थोड़ा से ये फूल जाएंगे, साइज इसका भी अच्छा हो जाएगा पॉपकॉर्न टाइप से। और साथ में हम लेंगे ये अश्वगंधा और दालचीनी, थोड़ी सी, इतना नहीं लेंगे, थोड़ी सी अश्वगंधा तो ये मैंने छांट के रख दी है। ये हल्का सा इसको रोस्ट कर लें उसके बाद में। और ये हमारा, ये देखिए, आप अंतर नहीं बता पाएंगे, ये सुहागा है, लेकिन आपको क्या साबूदाना दिख रहा होगा। ये सुहागा को अच्छे से भून लिया धीमी आंच पे। और ये है दालचीनी, ये अश्वगंधा। अश्वगंधा ये साफ करके रखा हुआ है कि इतना लेना है। और ये हमारी लेंदी पीपल है, छोटी टुकड़ी 100 ग्राम, और 50 ग्राम अंदाजन सुहागा है। इनको भी धीमी आंच में भूनना है। अभी गैस बंद कर देंगे। तेज कर देती हूँ, और तेज कर दिया बर्तन।
ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी ये छोटी पीपल भूंज रही है। इसको भी हल्की आंच में भूनना है। ये फाइनली हमारी पीपली भुन चुकी हैं। ये देखिए, ये भी बिल्कुल हल्की हो गई हैं। अब इसको ठंडा करके आपको मिक्सर में पीसना है। पलट देंगे। अब ये साथ में हम लेंगे इसमें, ये देखिए सौंठ, और ये है दालचीनी और अश्वगंधा। इन दोनों को भी हल्का सा भून लेंगे। और साथ में ये 4-5 लौंग और 4-5 काली मिर्च, नहीं इलायची, ये है, इनको भी साथ में ये पीपली भी डाल देंगे इसमें कि अच्छे से भुन जाएंगे, क्योंकि ये गरम है। तो साथ में 8-10 आप लौंग डाल दीजिए, 8-10 इलायची, और चाहे तो 5-5 डाल दीजिए मेरी तरह। बच्चों को शहद ज़्यादा डालना है, जिससे ये तीखा नहीं लगे, मीठा मीठा लगे टेस्ट में। और उनकी खांसी, आप ये कहेंगे कि आप सिरप पी लेते हैं खांसी का, तो एक बोतल में तो फ़ायदा नहीं मिलता है, फिर दूसरी दवाई लेते हैं और कोई ब्रांड लेते हैं। ऐसे 2-3 दवाइयाँ लेकर भी आपकी खांसी नहीं जाएगी। और ये राधा की रसोई की जो जड़ी बूटियों की दवाई है, आपकी खांसी जैसे आई आपको, और 1 घंटे में आपकी खांसी चली जाएगी, यदि आपने इसको एक खुराक ले लिया है तो भी। और पुरानी खांसी है तो आप 3 दिन लीजिए, सुबह शाम सुबह शाम। और इसके आधे घंटे पहले आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है, आधे घंटे बाद, आधे घंटे पहले। आप ये सोचेंगे कि ये इतना सरल उपाय पहले क्यों नहीं पता था, बहुत ही अच्छा है। और आप यदि ये दवाई 3 से 5 दिन 7 दिन लगातार लेंगे तो आपको साल भर खांसी कभी उठेगी ही नहीं। ये हमारा राधा रानी का गुरु मंत्र है। आप देखिए राधा की रसोई चैनल से, खांसी की दवाई ज़रूर बनाइए और एयर टाइट जार में भर के रख लीजिए। शहद के साथ खिलाइए अपने बड़े बूढ़ों बच्चों बुजुर्गों का, सभी का ख्याल रखिए। राधे राधे मित्रों। अब इसको पीसेंगे, पाउडर बनाएंगे ठंडा होने पर। अब हम थोड़ी सी इसमें काली मिर्ची डाल देंगे। इनको आप धीमी आंच में रोस्ट कर लीजिए। अदरक सुखा दिया है तो सौंठ का काम करेगा। और आज मैं बना रही हूँ खांसी की दवाई, जिसमें सबसे पहले मैंने भूना सुहागा। आपको सुहागा लेना है, और 50 ग्राम सुहागा, 100 ग्राम छोटी पीपल, और
20 से 25 ग्राम सौंठ और 25 ग्राम ही, एक अंदाजन 25 ग्राम करीब अश्वगंधा और 20 से 25 ग्राम दालचीनी और 5-10 इलायची ले लीजिए आप, छोटी इलायची, 5-10 लौंग और 15 से 20 काली मिर्ची लीजिए। इन सबको हल्का सा रोस्ट करेंगे और ये ठंडा होने के बाद आप मिक्सर में पीस लीजिए और एयर टाइट जार में भर के रख दीजिए। और जब भी खांसी हो तो अपने बच्चों को, बड़ों को, बुजुर्गों को शहद के साथ आपको चटाना है। यदि डायबिटिक पेशेंट है तो थोड़ा सा शहद डालिए, ज़्यादा नहीं, कि सिर्फ एक गोली जैसी बन जाए। जैसी ये पाउडर लिया 1 चम्मच और इसमें 1 चम्मच शहद डाल देंगे तो 1 चम्मच शहद से वो आपकी टैबलेट जैसा चूरन बन जाएगा और आप खा सकते हैं। आपको शहद भी ज़्यादा नहीं लेना है फिर। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे मिक्सर में पीस लिया है, खांसी की दवाई पाउडर। ये पाउडर फॉर्म में आ गया। अब आप इसको शहद के साथ चाट सकते हैं। और जिनको डायबिटिक पेशेंट है उनको थोड़ी सी शहद लेना है कि बस गोली जैसी मिक्स हो जाए। और बच्चों को ज़्यादा शहद में दीजिए जिससे उनको तीखा नहीं लगे। एक चम्मच पाउडर हमने ले लिया और हम इसके डाबर हनी के साथ में इसको लेंगे। ये देखिए, आपको डाबर बच्चों को खिलानी है तो ज़्यादा शहद दीजिए जिससे पूरी मिक्स हो जाए दवाई। दो से 3 दिन में खांसी जुकाम गायब हो जाएगा बिल्कुल। ये शहद मिक्स कर लिया है। अब आप इसको अच्छे से फेंटिए इसमें दवाई में। ये देखिए, राधे राधे मित्रों। यदि आपको चैनल रेसिपी पसंद आए खांसी की दवाई की, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और सभी को अपने चिर परिचित लोगों को भेजिए जिससे ये दवाई घर में बना सकें और हज़ारों रुपये बचा सकते हैं खांसी के लिए। राधे राधे मित्रों।